दोस्तों ये लड़की अपनी कॉपी के नीचे 2 लाख का चेक रखकर उस पर अपने पापा से स्कूल का बोलकर साइन करवा लेती है और जैसे ही उसके पापा चेक पर साइन करते हैं तो लड़की बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और कहती है कि अब करूंगी अपने दोस्त के साथ मजे। और फिर कुछ देर बाद उसके पापा एक होटल में जाकर पूछते हैं क्या यहाँ कोई लड़की आई है स्कूल ड्रेस में। तो आदमी कहता है कि तुझे क्या करना है, उससे इस होटल में कई लड़कियाँ आती हैं। तब लड़की का बाप कहता है कि मैं किसी और की नहीं अपनी बेटी की बात कर रहा हूँ। और फिर वो उसे अपनी बेटी की फोटो दिखाते हैं जिसे देखकर होटल वाला अपने होटल से इन दोनों को नीचे बुला लाता है और फिर लड़की अपने पापा को सामने देखकर लड़की के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आखिर इसके बाप को इसके बारे में कैसे पता चला? आगे देखने से पहले एक बाप खुद भूखा रहकर अपने बच्चों की खुशियाँ पूरी करता है। क्या आप उसके लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सकते और कमेंट में आई लव यू पापा लिखकर जाना। दरअसल उसके पापा को बैंक से कॉल आ गया, फिर ये उसकी लोकेशन ट्रेस कर लेता है।